अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ फादर शेल्फ आई डाइवर्सिटी। आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, इसमें मैं आपको बताऊँगा कि क्या आपके फ़ोन की आवाज़ नहीं आ रही। कोई भी आपको फ़ोन कर रहा है, मैसेज कर रहा है, उसकी आवाज़ आपको नहीं आ रही। इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, वो आज मैं आपसे डिस्कस करूँगा। वो मैं आपको आज ये सेटिंग बताऊँगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल को ऑन कर लेना है। मोबाइल को ऑन करने के बाद आपने अपनी सेटिंग में जाना है। जैसे ही आप अपनी सेटिंग में जाएंगे, आपने थोड़ा सा नीचे जाना है। थोड़ा सा नीचे जाने के बाद आपके पास ये ऑप्शन होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपने इसे ओपन कर लेना है। कई मरतबा हमारा जो वॉल्यूम है ये बिल्कुल डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से आपको कॉल नहीं हो, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं चल पाती। ये सबसे पहले आपने देख लेना है। ये देखने के बाद आपने अपने जो मीडिया वॉल्यूम है इसको फुल कर देना है। इसको भी अलार्म वॉल्यूम को भी फुल कर देना है। इसके लिए होगा, ये सब कुछ चेक करने के बाद आपने थोड़ा नीचे आना है। आपके पास ये ऑप्शन होगा डू नॉट डिस्टर्ब का, आपने देखना है ये आपका ऑन है तो इसे आपने ऑफ़ कर देना है। किस दफ़ा से इसकी वजह से भी आपको कॉल नहीं हो पाती। फिर आप नीचे आना है। नीचे आने के बाद फ़ोन इंट्रो में भी आपने अच्छी सी टोन लगा लेनी है। टोन लगाने के बाद आपने फुक कर देना। अगर इस सेटिंग की वजह से भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही तो आपने 1 मिनट अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। कई मरतबा ऐसा होता है कि रीस्टार्ट करने से आपकी बहुत सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो में कुछ सीखने के लिए मिला होगा। इस तरह का यूज़फुल वीडियो देखने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। इससे ये होगा हर आने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकेगी। ऑल द बेस्ट।